यूट्यूब में ऐसी वीडियो नहीं डालते। अरे यार, हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं एक न्यू कंप्यूटर AMD Ryzen 5 3600 और B450 Tomahawk Max मदरबोर्ड के साथ। और हम हमारी अनबॉक्सिंग करेंगे हमारे नन्हे शैतान के साथ जिसका नाम है ताज। तो ये सारा हमने अमेजन से मंगाया है, आप भी ऑनलाइन मंगा सकते हैं, क्वाइट रिलायबल है। तो अभी पार्ट्स की अनबॉक्सिंग होगी, सेकंड वीडियो में आपको बताया जाएगा कि कंप्यूटर कैसे बनाते हैं। तो आप ये देखिए अनबॉक्सिंग। सबसे पहले ये हमने लोकल मार्केट से खरीदा है मदरबोर्ड, तो इसकी अनबॉक्सिंग की जरूरत नहीं है। हाँ, इसे ओपन। और ये देखिए ये मदरबोर्ड ऐसा हमें मिला है। ओके, अब सबसे पहले अगर आप जरूरी समझेंगे तो आपको अपने बच्चे को साइड में करना चाहिए और अनबॉक्सिंग करनी चाहिए, नहीं तो आपकी अनबॉक्सिंग फेल हो जाएगी उसी समय। अब ये देखिए, ये अमेजन ने ये बड़ा सा भेजा है पीसी का कैबिनेट। हम इसे खोलेंगे, देखते कैसा है अमेजन की तरफ से। you want a Caesar? Box ये inside the देखिए box. बॉक्स इतना बड़ा, उसमें छोटा बॉक्स एंड एक्सपोर्ट के कैबिनेट का है। ये देखिए, बॉक्स को नीचे रख देते हैं। ये है एंड स्पोर्ट्स का कैबिनेट ICE 200TG। फिर अब ये नेक्स्ट क्या आया है हमारे पास? You need to open this as well. नहीं, वो बाद में। ये देखिए, ये क्रूशियल की 1 TB की M2 हार्ड डिस्क आई है, SSD जिसे बोलते हैं आज के मॉडर्न लैंग्वेज में। फिर आप ये देखेंगे, ये है फैन का स्प्लिटर। हम मल्टीपल फैन लगाने वाले हैं इस कैबिनेट में एग्जॉस्ट के लिए, तो ये फैन का स्प्लिटर आपके काम आएगा। इन सब का डिस्क्रिप्शन मैं आपको यूट्यूब वीडियो लिंक पे नीचे डाउन पे दे दूंगा। हाँ, और कृपया कर आप देखते रहिए कि आपके बच्चे कुछ लेके फेंक वेक ना दें। अब ये देखिए, ये भी अमेजन का कुछ आया है, इसे खोल रहे हैं। ये देखिए, ये आया है फैन, PC फैन। तक्षी, क्या है ये? फैन। Takshi, keep it down. अब ये देखिए, ये को मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट, ये है कॉलसेल का 550 वॉट का पावर सप्लाई। और आप ये देखिए, इसमें आप CV वाला पार्ट खरीदिएगा, VC वाला मत खरीदिएगा। VC वाला केवल इंडिया और डेवलपिंग कंट्री के लिए बनता है, मगर CV वाला पार्ट डेवलप कंट्रीज में मिलता है। तो आप ये वाला पार्ट CV पे खरीदिएगा, आपको 500 एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे या 1000, मगर अच्छी चीज खरीदिए। और 550 पावर सप्लाई रखिएगा।
पीले चक्कू से काटो ना। ये देखिए, ये एक और इम्पोर्टेंट पार्ट जिसका नाम है DDR4 रैम, 8 GB की है। ये कॉर्सर की वेंजेंस रैम, ये हमने 2 मंगाई है, अलग अलग टाइम पे आई है। तो ये आप देखिए, और आप ये भी देखिए साथ में कि आपका बेटा आपकी SSD को खराब ना कर दे, नहीं तो फिर आपको रुपए की चपत लग जाएगी। Takshi, don't touch anything. Takshi, don't touch it. Leave it, leave it. No, don't open it. Don't open it. छोड़िए छोड़िए छोड़िए। अब ये देखिए, ये वापस बॉक्स में हमारे पास बहुत सारी चीजें आई है। ये एक और रैम आई है 8 GB की कॉर्सर की वेंजेंस। ये टोटल मिला के हो गई 16 GB की रैम कॉर्सर वेंजेंस। ये लीजिएगा, अच्छी रैम है, अच्छे से आप इस पे काम कर सकते हैं। अब ये देखिए, सर्कल स्टे कूल का हमने फैंस मंगाए हैं, वो भी 6 मंगाए हैं। ये एक पहले 1 2 3 4 5 और कहाँ गया छठा? Why do you need 6 fans? नहीं, हमने 5 ही फैन मंगाए हैं। ये देखिए, ये है हार्ड डिस्क Seagate की बैराकूडा 2 TB हार्ड डिस्क। ये आप SSD के साथ लगा सकते हैं। SSD के साथ लगाएंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। SSD पे आप गेमिंग करिए और इस पे विंडोज इंस्टॉल कर लीजिए और सारी डेटा फाइल्स, तो आपका बहुत ही अच्छा चलेगा। और ये आया मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट पीसी का, Processor. Ryzen 5 with 3600। यस तक्षी, 3rd जनरेशन प्रोसेसर। आपको इसके लिए शायद तक आपके मदरबोर्ड को अपडेट पर करना पड़ेगा, वो भी आपको अगले वीडियो में मालूम पड़ेगा जब पीसी असेंबल हो जाएगा। और ये देखिए, ये आपको दिख जाएगा, ये आपका रहा प्यारा सा प्रोसेसर। चलिए, अब आप लोग ट्यून करिए नेक्स्ट वीडियो के लिए, जिसमें हम आपको सिखाएंगे कि पीसी कैसे असेंबल किया जाए।